सो फ्रेंड्स, आपका ब्लॉगर्स की दुनिया में स्वागत है। आई होप आप सब ठीक होंगे और अपने घर में सेफ होंगे। तो आज हम कुल्लू तक जा रहे हैं, हमें कुछ काम है, कुछ सरप्राइज है आपके लिए। मैं तो आपको अब भूंतर जाके मिलूंगा। हम यहाँ पर मामा जी के स्कूटी पे जा रहे हैं, तो मैं अब आपको भूंतर जाके बताऊंगा कि क्या सरप्राइज है। तो चलो चलते हैं भाई। You don't even know me like that. Are you pressed for time? Put you on my mind. Come a little closer like that. Staying up all night, throwing drinks back. Blue eyes smiling while you're. सो फ्रेंड्स, अब हम भूंतर पहुंच चुके हैं, देख सकते हैं आप पुल के ऊपर है हम इस टाइम। तो अब हम यहाँ से आगे से बस पकड़ेंगे कुल्लू को। तो मैं कुल्लू जाना है, कुल्लू मामा जी आ रहे हैं, तो आपके लिए कुछ सरप्राइज मैं आपको कुल्लू जाके ही बताऊंगा। तो इस टाइम हम यहाँ पुल पे है, चले वो यहाँ से बस यहाँ तक मामा जी क्या स्कूटी पे आए। मामा जी ने क्योंकि जाना आगे को, क्योंकि ट्रिपलिंग में चलान उसका था और ना ही हेलमेट था, तो मामा जी ने बोला तुम यहाँ से पैदल जाओ, बोला तो बस पकड़ना बोला पहले से, तो जाना कुल्लू को। तो हमने बोला ठीक है, तो हम चले वो यहाँ से पुल के ऊपर से। पीछे मेरे भाई है, देख सकते हैं आप, हर्षित, हम दो जा रहे हैं। तो मैं आपको थोड़ी सी आगे मिलता हूँ। इस टाइम हम बस में कुल्लू को जा रही है बस, हम तो इस बस में जा रहे हैं कुल्लू तक। तो हम कुल्लू जाके मिलूँगा आपको मैं वहाँ। तो यहाँ से मैं वहाँ पहुँचते वो आधा घंटा ले जाए कुल्लू पहुँचते। तो सो फ्रेंड्स, हम यहाँ पर डालपुर चौक के पास पहुँच गए हैं। मामा जी ने बोला यहाँ उतरो, बोला डालपुर चौक के पास ही। तो बस अभी हम यहाँ उतरे, देख सकते हैं आप, तो डालपुर। तो अभी बस मामा जी आने वाले होने, तो मैं आपको दिखा दूँगा जब आएंगे। तो ये फ्रेंड्स, इस टाइम हमें मामा जी मिल गए वहाँ पर डालपुर चौक पे। तो इस टाइम हम मामा जी के साथ मामा जी की गाड़ी में हैं। तो हमें बाशिंग जाना है, वहाँ आपके लिए सरप्राइज़ है। तो मैं आपको वहाँ जाके ही दिखाऊँगा कि क्या सरप्राइज़ है। तो चलो चलते हैं। सर गाइस, आपके लिए सरप्राइज़ ये था कि मामा जी जो मेरे हैं वो आज गाड़ी ले रहे थे, क्रेटा। तो मैं आपको अभी गाड़ी दिखाता हूँ। अभी हम यहाँ शोरूम में है, तो मैं आपको फ्रंट कैमरे से अभी गाड़ी दिखाता हूँ। ये पीछे गाड़ी देख सकते हैं आप। तो मैं आपको अभी इसके सिनेमैटिक शॉट दिखाता हूँ। फ्रेंड्स, मैंने आपको गाड़ी दिखा दी, क्रेटा गाड़ी ली मामा जी ने। तो बस अब यहाँ से हम थोड़ी देर में घर को निकल जाएंगे। तो बस ये सरप्राइज़ था आपके लिए। यहाँ मामा जी गाड़ी ले रहे थे, तो हम आए थे यहाँ को, मैं और रशीद, हमें बुलाया था, तो कुछ काम भी था, तो चलते परे को। अभी तो यहाँ कुछ काम था, वो इधर आए थे हम, तो चलते फिर से परे गाड़ी के पास। फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हैं इस टाइम हम गाड़ी के अंदर है।
तो अभी हम गाड़ी के अंदर, मैं आपको गाड़ी के अंदर वाले सिनेमैटिक शॉट दिखाता हूँ। तो ये देख लीजिए, शिवाय, हम तीन अभी गाड़ी के अंदर है। ये देख सकते हैं हर्षित। तो मैं आपको सिनेमैटिक शॉट दिखाता हूँ। फ्रेंड्स, अब हम वहाँ से कुल्लू की तरफ जा रहे हैं। मैं और हर्षित के लिए जा रहे हैं। तो अब हम यहाँ से निकल जाएंगे। तो गाड़ी तो ले ली है, अब मामा जी और मामी जी घर जाएंगे और मैं और हर्षित जाएंगे मेरे घर को। तो अभी हम बस का इंतज़ार कर रहे हैं यहाँ पर रोड में। जैसे बस आई वैसे ही हम निकल जाएंगे कुल्लू को। तो चलो बस का इंतज़ार करते हैं। तो वो फ्रेंड्स, हम कुल्लू पहुँच चुके हैं, अभी बस से उतरे। तो हम यहाँ पर डोमिनोज में आए, देख सकते हैं पीछे। तो कुछ भूख लगी थी बहुत ही, सो अभी खाना नहीं खाया था, तो बहुत ही भूख लगी है। तो वो हम अंदर जाएंगे, कुछ पिज़्ज़ा बर्गर खाएंगे। तो चलो अंदर चलते हैं गाइस। I've got a feeling that I cannot explain. You want something different, but I don't want to change. Slowly but surely, you began to fade. Things were finally changing, and I was not afraid. Now that you're gone,
फ्रेंड्स अभी हम यहाँ पर पेस्ट्री खा रहे हैं, देख सकते हैं आप। तो अभी हम पेस्ट्री खाएंगे, तब उसके बाद यहाँ से चले जाएंगे घर को, बस पकड़ेंगे यहाँ से तो जाएंगे तब। तभी पेस्ट्री खाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड जैसे कि आप देख सकते हैं अभी तो रात हो चुकी है, बस अभी तक नहीं आई। 6 बजने वाले, बस 5 मिनट रहे 6 बजने को, तो बस आ जाएगी। इस टाइम बहुत देर हो गया है और अभी हम भूतर में ही हैं, तो पता नहीं घर कैसे जाएंगे हम। घर तो चले जाएंगे, हम डरते नहीं हैं। तो अभी हम बस का इंतज़ार कर रहे हैं, यहाँ पर बैठे हुए हैं, जैसे आप यहाँ पर बैठे हुए हैं। चलो बस का इंतज़ार करते बैठ के, और क्या, और कुछ कर नहीं सकते। सो वैसे सब गाइज अभी सुबह के 9 बज रहे हैं। पहले आप सबको गुड मॉर्निंग गाइज। तो जैसा कि मैं आपको पिछले कल कुल्लू ले गया था, मेरा मामा जी ने पिछले कल एक गाड़ी ली क्रेटा, तो मैंने आपको दिखाई वो गाड़ी कैसी थी, बहुत ही अच्छी थी। हमने पिछले कल बहुत ही मज़े किए। हम घर रात को 7 बजे पहुंच गए, देर हो चुका था बॉस। तो हम बस में आए और नीचे से हम पैदल आए। तो कल रात को मैं ब्लॉग एंड नहीं कर पाया, क्योंकि जैसे ही हम घर पहुंचे हमें लाइट ही नहीं थी और ना हमारे फ़ोन में बैटरी थी। तो लाइट अभी 9 बजे आई तो मैंने अपना फ़ोन चार्जिंग में लगाया, क्योंकि मेरा फ़ोन स्विच ऑफ हो चुका था। तो बस अभी मैं ब्लॉग का एंड करता हूँ, इसी के साथ ब्लॉग का एंड करते हैं। अगर आपको पिछले कल का ब्लॉग अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। फ्रेंड मिलते हैं अब अगले ब्लॉग में। रुको जरा, सब्र करो।